दोस्तों वैसे क्या आपने कभी सोचा है कि गूगल मैप में आने वाली आवाज आखिर किस महिला की होती है? तो नहीं पता तो चलिए आज मैं आपको बताऊंगा, बस वीडियो को देखते रहिए एंड तक। नंबर 1 दोस्तों, राजस्थान के चूरू निवासी बजरंग ने 8 साल की कड़ी मेहनत से 15 लाख रुपए में घर पर ही 2 व्हीलर एयरक्राफ्ट बना दिया। आश्चर्य की बात यह है कि वह सिर्फ 5वीं पास है। नंबर 2 दोस्तों, ताजमहल के निर्माण के दौरान इसके शिखर पर सोने का एक कलश लगवाया गया था। इसकी लंबाई 30 फीट 6 इंच है और कलश करीब 4000 तोले सोने से बनाया गया है। नंबर 3 दोस्तों, ये है करीन जैकोब्सन, जो कि प्रोफेशन से एक सिंगर है और आपने गूगल मैप में जो आवाज सुनी है वह आवाज इन्हीं की है। दोस्तों वैसे क्या आपको इससे पहले इस फैक्ट के बारे में पता था? तो कमेंट में जरूर बताएं। साथ ही वीडियो को लाइक शेयर और चैनल को सब्सक्राइब कीजिए। हम आपसे मिलते हैं अगली वीडियो में, तब तक के लिए थैंक यू।